दोस्तों आज की वीडियो में हम Hyundai Venue फेसलिफ्ट में तो उसके साउंड्स ऑफ नेचर का फीचर है, उसमें आपको क्या क्या प्रकार की साउंड्स देखने को मिलती है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको कार की जो आपकी मेन वाली होम स्क्रीन है उस पर आ जाना है। उसमें आप स्लाइड करके यहाँ पे आएंगे मीडिया पे। अब जैसे ही मीडिया पे हम देखेंगे आएंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट तरीके के मीडिया कनेक्टिविटी के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद आप जाएंगे यहाँ पे अगर साउंड्स ऑफ नेचर में, तो साउंड्स ऑफ नेचर में देखेंगे इसमें ना कुछ प्री डिफाइंड साउंड्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। जैसे इसमें लाइवली फॉरेस्ट, ऑन अ सेलिंग शिप, सिटी एट डॉन, आउटर स्पेस कम्युनिकेशन, रेनी डे, मोमेंट ऑफ मेडिएशन, हार्बिंगर ऑफ स्प्रिंग, समर नाइट रेस्ट, ऑटम सेंटिमेंट, वार्मथ इन विंटर, इस तरह के साउंड मिलेंगी। तो इसमें Hyundai में कुछ अभी न्यू साउंड्स भी आई हैं, जैसे सेलिंग शिप की साउंड है। फिर इसमें आप देखेंगे सिटी एट डॉन की साउंड है, जो लोकल में नियर बाय साउंड होती है उसका इसमें दे रखा है। फिर आप देखेंगे आउटर स्पेस कम्युनिकेशन की साउंड है इसमें, रेनी डे की साउंड है इसमें, मोमेंट ऑफ मेडिटेशन है, काफ़ी पीसफुल एंड रिलैक्सिंग साउंड आपकी है। फिर आपको उसमें हार्बिंगर ऑफ स्प्रिंग करके एक साउंड देखने को मिल जाएगी, और समर्स नाइट रेस्ट करके इसमें आपको साउंड देखने को मिल जाएगी। ठीक है, फिर आपको इसमें ऑटम सेंटिमेंट्स करके साउंड मिल जाएगी, एक वार्मथ इन विंटर की साउंड मिल जाएगी। तो ये कुछ इसमें 8, 10 या 12 प्रकार की इसमें जो प्री डिफाइंड साउंड्स है वो आपको देखने को मिलेगी साउंड्स नेचर के फीचर में। एंड ये साउंड्स नेचर का फीचर जो भी Hyundai के लेटेस्ट वाली कार्स आ रही है सभी में आपको ये ना ऑफर करके दिया जा रहा है। ठीक है ना। तो गाइस यही था साउंड्स ऑफ नेचर के फीचर के बारे में। ये वीडियो कैसी लगी जरूर मुझे उस चीज़ के बारे में कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड इसी प्रकार की वीडियोस के लिए बने रहेगा मेरे चैनल तुषीर जैन के साथ। जय जिनेंद्र।